आज हम रिव्यूज़ लेके आए हैं आपके पास हायर की वॉशिंग मशीन का। 10 kg इसका साइज़ है, आप देख सकते हैं। 100 ASS का मॉडल है। 2 कलर के साथ ही आती है, एक वाइट और ग्रे वॉशिंग मशीन है जिसे हम सेमी ऑटोमेटिक भी कहते हैं। इसके फ्रंट पे हमें मिल जाती हैं 3 अदद नॉब। और इसकी जो फ्रंट वाली नॉब है, पहली वाली, वो इसकी स्पिन टाइमर की है जो कि 5 मिनट तक का है। वॉशर सेलेक्टर की बात कर लें तो उसमें 2 प्रोग्राम आते हैं, सिंगल और डूल। ज़्यादा कपड़ों के लिए स्टैंडर्ड जो है वो नॉर्मल, और कम कपड़ों के लिए इसको आप राइट साइड पे करेंगे तो उसका पानी ड्रेन होगा। टाइमर की अगर हम बात कर लें तो 15 मिनट का इसमें हमें टाइम मिल जाता है। इसके अलावा हमें मिल जाता है वाटर इनलेट। इसको आप राइट साइड पे करेंगे तो उसका जो पानी है वो स्पिनर में जाएगा, और लेफ़्ट साइड पे करेंगे तो उसका जो पानी है वो जाएगा उसके वॉशर में। कि हम बात कर लें तो इसमें एक अदद हमें मिलता है फ़िल्टर जो कि ईज़िली रिमूवेबल है, इसे आप वॉश कर सकते हैं। और इसका जो प्लास्टर है वो काफ़ी बड़ा इसके बॉडी के साइज़ के मुताबिक है, यानी कि जितना बड़ा टब है उतना बड़ा ही प्लास्टर है। इसके अलावा हमें मिल जाता है इसमें एक अदद वारंटी कार्ड और वाटर इनलेट के लिए पाइप। इसके स्पिनर टैंक की हम बात कर लें तो काफ़ी बड़ा स्पिनर टैंक है इसका, आप देख सकते हैं। 6 kg साइज़ में इसका स्पिनर टैंक आता है। इसकी बॉडी की हम बात कर लें तो काफ़ी अच्छा प्लास्टिक यूज़ किया गया है, काफ़ी मजबूत प्लास्टिक के साथ ही आती है। बॉटम की बात कर लें जो सबसे अच्छी बात है कि नीचे से ये कवर्ड है टोटली, आप देख सकते हैं। इन्होंने इस चीज़ को इंडिकेट भी किया हुआ है। इसके बॉटम पे हमें टायर नहीं मिलते। इसको आप पुश करके आगे पीछे कहीं भी लेके जा सकते हैं या उठा के लेके जानी पड़ेगी, जो कि उसका माइनस पॉइंट है। इसमें टायर नहीं आते। इस तरह की तमाम वॉशिंग मशीन जो कि नए मॉडल आ रहे हैं, किसी में भी टायर अब नहीं आते। मोटर पावर की हम बात कर लें तो 370 वाट की इसकी मोटर है। उसका जो स्पिन है वो 150 वाट का है सिर्फ। प्योर इसकी वारंटी है। और आप देख सकते हैं इसकी जो बैक साइड है वो भी टोटल कंसील्ड है, कवर्ड है। कीमत की हम बात कर लें तो 24,000 इसकी MRP है।